Good morning, children. How are you? So I just wish you all are fine and fit, and everybody is fine at home also. Children, as I always suggest to you all, that you all are the board student, so just keep it in mind and accordingly work very hard. You all of you are required very, very hard work. Daily, more than 5 hours studies are very important for you, but at least 4 to 5 hours आप daily पढ़ना है आपको. Children, it is very important for you all to take out the some time for the studies. It become very important for you. The topic which I am going to discuss with you from the chapter Variations in Psychological Attribute, where I will discuss with you variation in intelligence. And intelligence is also a psychological attribute. So this whole chapter is about the variations in the psychological attribute. So one of the attribute which I have taken today is intelligence. So we will discuss about variations in intelligence. Variations in intelligence. This is our topic. Yes, children, intelligence may be वेरिएशंस आते हैं. हाउ इंटेलिजेंट वेरिएट, दिस यू हैव टू स्टडी इन दिस टॉपिक. वेरिएशंस इन इंटेलिजेंस. सो फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट इज वेरिएशन? मीन्स चेंजेस विच वेरी, विच चेंज. इंटेलिजेंस, इट इज एन एबिलिटी or aggregate capacity of an individual to act purposefully, to think rationally and to deal effectively with the environment is known to be intelligent person. So how variation came under this one? Obviously intelligence mein bhi variation hota hai. Kyun nahi hota? Some are very intelligent, some are very high in intelligence, some are very low in intelligence, some come under the category of average intelligence. So इसमें भी variation होता है. कई कई लोग बहुत ही ज्यादा बुद्धिमान होते हैं, intelligent होते हैं. Someone have a very high IQ, someone have the very average IQ, someone have the very high average, borderline, okay, and someone have very below average IQ. And someone came under the category of intellectually disabled. So दो एक्सट्रीम कैटेगरी को हम लोग लेंगे आज. एक एक्सट्रीम कैटेगरी में आएंगे दोज हु आर वेरी एक्सेप्शनली इंटेलिजेंट, एक्सेप्शनली हाई. यू कैन से दैट द एक्सट्रीमली हाई, वो कैटेगरी लेंगे. और एक कैटेगरी होगी जो एक्सट्रीमली लो की होगी. One is extremely high in intelligence and one is extremely low in intelligence. A person whose IQ is said to be above 120, whose IQ is said to be above 120 or you can say above 130, that person come into the category of exceptionally talented children, or you can say that they are known to be as intellectually gifted children. Their IQ is extremely high. And at second end, the person came who are in the category of intellectually disabled, whose IQ is extremely low. You can say the intellectual deficient. ठीक है, उन दोनों के बारे में आज हम लोग इस टॉपिक में पढ़ेंगे.
उनका आईक्यू रेंज लेस देन 70 होता है। एवरेज आईक्यू 90 to 100 का लेवल, 90 to 110 और 100 एवरेज आईक्यू वाले होते हैं। ठीक है, तो हम लोग पढ़ते हैं कैसे इंटेलिजेंस में भी वेरिएशन है। तो ऑब्वियसली है, कुछ बहुत ही किसी की इंटेलिजेंस लेवल बहुत अच्छी है, किसी की इंटेलिजेंस लेवल लो है। पर साइकोलॉजी में नो वन हैव अ जीरो लेवल ऑफ इंटेलिजेंस। जीरो किसी का नहीं होता, कम होता है, ज्यादा होता है, एवरेज होता है। ठीक है, जीरो पर नहीं होता। तो हमने क्या जाना, दो कैटेगरीज आई यहां पे। फर्स्ट हो गई इंटेलेक्चुअल इंटेलेक्चुअल गिफ्टेड। ठीक है, वही सेकेंड आया इंटेलेक्चुअल डिसएबल, इंटेलेक्चुअल गिफ्टेड, और सेकेंड है इंटेलेक्चुअल डिसएबल। इंटेलेक्चुअल गिफ्टेड पर्सन, इंटेलेक्चुअली गिफ्टेड पर्सन को हम लोग गिफ्टेड चाइल्ड भी बोलते हैं, और एक वर्ड है गिफ्टेडनेस। इनकी आईक्यू जो होती है अबव 130 होती है, और इंटेलेक्चुअल डिसेबल जो होते हैं, जिसे हम लोग मेंटल डिफिशेंसी भी बोलते हैं और इंटेलेक्चुअल डिफिशेंसी भी बोलते हैं, इनकी आईक्यू लेस देन 70 होती है। तो वन बाई वन हम लोग इन दोनों को डिस्कस करेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम लोग डिस्कस करते हैं इंटेलेक्चुअल गिफ्टेड। ठीक है, सो चिल्ड्रन, डिड यू अंडरस्टैंड अबाउट द इंटेलेक्चुअल गिफ्टेड? इंटेलेक्चुअली गिफ्टेड चिल्ड्रन, दे आर एक्सेप्शनली हाई इंटेलिजेंस दे हैव फॉर्म्ड। देयर आईक्यू इज अबव 130। इन दिस ऑल्सो सम कैटेगराइजेशंस आर फाउंड विच यू हैव टू सी। The words which are related to this one is, first one is talent, okay? Second one is prodigies, okay? And the third one is gifted. There is a very small difference between these three terms. In teenon terms mein kuch to cheeze difference hain. जैसे कि सबसे पहले है टैलेंट वर्ड। टैलेंट वर्ड आप कह सकते हैं कि अ पर्सन लाइक हुज इंटेलिजेंस इज बिटवीन द अबव वन, इफ इट गोज फ्रॉम द अबव 130, सो अराउंड हिज देयर आईक्यू इज 130 टू द 140। एंड प्रोडिगीज यू कैन कंसिडर देयर आईक्यू विल बी अराउंड 140 टू 145, एंड गिफ्टेड द मोर देन 145 देयर आईक्यू। गिफ्टेड वी कांट कंपेयर द गिफ्टेड टू एनीवन, बिकॉज दे आर नोन टू बी गिफ्टेड। उनके नाम में ही वर्ड दिया हुआ है गिफ्टेड, यानी वो लोग कुछ एक्सेप्शनली चाइल्ड होते हैं और उनमें कुछ अलग से कोई एक एबिलिटी या पोटेंशियलिटी होती है जो कि बाकी लोगों में नहीं होती। And they are, that's why they are known to be as God gifted. उन्हें हम लोग God gifted भी कहते हैं। Now, क्या एक और क्या difference है talent, prodigies, God? Talent जो होते हैं, जैसे person किसी specific area में, if any person or if any child was very much expert in any of the specific area, तो हम उसे कहेंगे कि वो talented है। जैसे कोई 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 पर्सन होते हैं या कोई बच्चे होते हैं, दे आर वेरी गुड इन डांसिंग, सम आर वेरी गुड इन सिंगिंग, सम आर वेरी गुड इन पेंटिंग, सम आर वेरी गुड इन स्पोर्ट्स, सम आर वेरी गुड इन एथलेटिक्स, समवन आर वेरी गुड इन राइटिंग पोएम्स, समवन आर वेरी गुड इन वेरी गुड ओरेटर, वेरी गुड स्पीकर। ठीक है, तो दैट इज नोन एज अ टैलेंट। उसे हम क्या कहेंगे, वो टैलेंट है, क्योंकि वो उनका स्पेशलाइजेशन है, वो उनका एरिया ऑफ फील्ड है। इसके बाद आते हैं प्रोडिगीज। प्रोडिगीज जो होते हैं
वो टैलेंटेड पीपल से थोड़ा सा ज़्यादा होते हैं बट गिफ्टेड से कम होते हैं। इनकी जो आईक्यू होती है वो टैलेंटेड पीपल से मोर होती है बट इट इज लेस देन द गिफ्टेड पीपल। इसमें आप कह सकते हैं, यू कैन से दैट डिफरेंट काइंड ऑफ एबिलिटीज आर फाउंड, मीन्स इन टैलेंटेड पीपल ओनली वन कैटेगरी इज फाउंड, एक ही तरह का कोई भी एबिलिटी मिलता है। बट प्रोडिगीज में आप कह सकते हैं मोर देन वन, मे बी एबिलिटी ऑफ टू और थ्री और मोर देन इट। जैसे कई कई लोगों को आप देखोगे दे आर वेरी गुड इन डांसिंग ऑल्सो, दे आर वेरी गुड इन सिंगिंग ऑल्सो, दे आर वेरी गुड इन पेंटिंग ऑल्सो, तो उन्हें हम टैलेंटेड नहीं कहेंगे, उन्हें हम प्रोडिगीज कहेंगे। ठीक है, अब इसके बाद नेक्स्ट डिराइजेशन जो आता है वो होता है गिफ्टेड का। गिफ्टेड तो बहुत ही रेयर, अगर पॉपुलेशन में इनके परसेंटेज देखें तो टैलेंट पीपल का परसेंटेज फिर भी ज़्यादा होगा, बट गिफ्ट इन कंपैरिजन टू द अदर वन, गिफ्टेड चिल्ड्रन के जो परसेंटेज है पॉपुलेशन में बहुत ही ज़्यादा कम है। बहुत रेयरली आपको कोई मिलेंगे जो गिफ्टेड चाइल्ड होते हैं, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चाइल्ड जिन्हें हम कहते हैं, जिनकी आईक्यू जो है अबव 130 है। आपने बहुत से एग्जांपल्स देखे होंगे बेटा, जैसे कुछ एक बच्चा था जो फ्रॉम द चाइल्डहुड, जैसे सो मेनी एग्जांपल्स आर, जैसे शकुंतला देवी जो है उनका भी है, वो बचपन से उनके मैथमेटिक्स बहुत स्ट्रॉन्ग थी, आइंस्टीन है, देयर सो मेनी एग्जांपल्स आर देयर, ओके, हु स्टार्ट शोइंग सम ऑफ द सिम्टम्स इनिशियली। अच्छा, जो गिफ्टेड होते हैं या जिनकी आईक्यू बहुत अच्छी होती है, इनके सारे सिम्टम्स बचपन से ही दिखने लगते हैं, एज दे वर बॉर्न थ्रू इन्फेंसी एंड चाइल्डहुड, चाइल्डहुड में जैसे जाते हैं आपको उनके सिम्टम्स ऑब्जर्वेबल होने लगते हैं, क्योंकि वे लोग उनकी जो माइंड होती है इट वर्क वेरी फास्टर देन द नॉर्मल पर्सन, नॉर्मल पर्सन से बहुत ज़्यादा फास्ट उनकी माइंड वर्क करती है। और जितनी जल्दी आप कोई भी सॉल्यूशन को सॉल्व करोगे उससे बहुत पहले वो भी सॉल्व कर देंगे। ठीक है, तो ये कैरेक्टरिस्टिक्स होती है इंटेलेक्चुअली गिफ्टेड की। नाउ इसको डिफाइन भी किया गया है, तो लेट अस डिस्कस अबाउट दैट डेफिनेशन। गिफ्टेड को ACC वर्ड इज गिवन हियर, ACC में इसको डिफाइन किया गया है गिफ्टेड। अ गिफ्टेड पर्सन आर दोज who are exceptionally talented and extraordinary children, and they are described by the three terms ACC, high ability, high creativity and high commitment। ये three characteristics हैं जिनसे gifted children को जाना जाता है। उनमें ability भी बहुत ही high होती है, creativity भी बहुत high level की होती है, एंड कमिटमेंट भी बहुत हाई लेवल का होता है। दे आर नोन टू बी फॉर अ हाई एबिलिटी, हाई क्रिएटिविटी एंड कमिटमेंट। सो दिस यू कैन मेक अ डायग्राम ऑफ दिस वन, हियर इज अ गिफ्टेड चाइल्ड। गिफ्टेड चाइल्ड हाई एबिलिटी, हाई क्रिएटिविटी एंड हाई कमिटमेंट से जाना जाता है। There are so many characteristics of a gifted individual. Gifted individual के बहुत सारे characteristics हैं जो कि discuss किए गए हैं। I also discuss with you. Now, what are the characteristics? The first one, they have a high level of intrinsic motivation. High level of intrinsic motivation. सो गिफ्टेड जो चिल्ड्रेन होते हैं उनमें हाई लेवल ऑफ इंट्रिंसिक मोटिवेशन होता है। सो गिफ्टेड चिल्ड्रेन में हाई लेवल ऑफ इंट्रिंसिक मोटिवेशन होता है, इंट्रिंसिक मोटिवेशन। इंट्रिंसिक मोटिवेशन मीन्स मोटिवेशन ऑल्सो आर ऑफ टू टाइप, ठीक है, वन इज इंट्रिंसिक एंड वन इज एक्सट्रिंसिक। इंट्रिंसिक मीन जो चीज इंटरनल से आए, अंदर से आता है, ठीक है, एंड एक्सटर्नल, एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन इज मीन्स एक्सटर्नल, एक्सटर्नल फैक्टर डिटरमाइन दैट वन। तो गिफ्टेड इंडिविजुअल जो होते हैं उनमें बहुत ही हाई लेवल ऑफ इंट्रिंसिक मोटिवेशन होता है,
वो खुद से मोटिवेटेड होते हैं, दे आर देमसेल्व कैपेबल ऑफ, दे आर देमसेल्व कमिटेड टुवर्ड एनी काइंड ऑफ पर्टिकुलर वर्क. दे डोंट रिक्वायर एनी पुश फैक्टर, दैट दे डोंट रिक्वायर दैट समवन पुश देम. सो दे हैव द हाई लेवल ऑफ इंट्रिंसिक मोटिवेशन. नेक्स्ट, दे हैव द हाई लेवल ऑफ क्रिएटिव थिंकिंग, हाई लेवल ऑफ क्रिएटिव थिंकिंग. बहुत ही क्रिएटिव थिंकर्स होते हैं वे लोग, क्या क्या चीजें सोच लेते हैं हमें भी नहीं पता चलता. वो बहुत ही यूनिक सोचते हैं, नॉवल सोचते हैं. दे डोंट कॉपी समवन. व्हाटएवर देयर आइडियाज वाज, देयर आइडिया वाज ओरिजिनल, देयर आइडिया वाज यूनिक. बहुत ही ओरिजिनल होता है, यूनिक होता है. एंड दे ऑलवेज डू द डाइवर्जेंट थिंकिंग, विद कन्वर्जेंट थिंकिंग नहीं करते. उनकी जो थिंकिंग होती है वो कैसी होती है, डाइवर्जेंट होती है. थिंकिंग ऑल्सो और ऑफ टू काइंड, दो तरीके की थिंकिंग होती है. वन इज कन्वर्जेंट एंड वन इज डाइवर्जेंट. कन्वर्जेंट थिंकिंग, वेन वी थिंक ऑफ ओनली वन सॉल्यूशन टू अ प्रॉब्लम, एंड वेन वी थिंक ऑफ मोर देन वन सॉल्यूशन टू अ प्रॉब्लम, दैट इज अ डाइवर्जेंट थिंकिंग. जब हम लोग किसी प्रॉब्लम का एक ही सॉल्यूशन ढूंढते हैं तो वो कन्वर्जेंट थिंकिंग होता है, बट उससे ज्यादा अगर ढूंढते हैं तो वो डाइवर्जेंट थिंकिंग होता है. ठीक है, तो दिस इज अबाउट द गिफ्टेड चिल्ड्रन. तो द फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक विच वी नो अबाउट गिफ्टेड, दे आर हाईली इंट्रेंसिक मोटिवेटेड. सेकेंड, दे हैव अ हाई लेवल ऑफ क्रिएटिव थिंकिंग एंड डाइवर्जेंट थिंकिंग. नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स, नेक्स्ट क्या होता है, दे हैव अ गुड लेवल, दे हैव अ हाई लेवल ऑफ लॉजिकल थिंकिंग. उनकी जो थिंकिंग होती है वो लॉजिकल होती है, एनालिटिकल होती है. हाई लेवल ऑफ लॉजिकल थिंकिंग, लॉजिकल और एनालिटिकल. एनालिटिकल थिंकिंग, ठीक है, उनकी जो थिंकिंग होती है वो हाई लेवल ऑफ लॉजिकल एंड एनालिटिकल होती है. कोई भी चीज को लॉजिकली सोचते हैं, रीजनिंग बेस्ड होती है, एनालिसिस करते हैं, तब किसी कॉन्क्लूजन पे आते हैं. ठीक है, दे ऑलवेज डू द इंडक्टिव रीजनिंग, नॉट द डिडक्टिव रीजनिंग. ठीक है, इंडक्टिव रीजनिंग वो करते हैं. इंडक्टिव रीजनिंग का मतलब होता है मूविंग फ्रॉम स्पेसिफिक टू जनरल. इंडक्टिव रीजनिंग मीन्स रीजनिंग, यानी किसी चीज की एनालिसिस हम लोग दो तरीके से करते हैं. रीजनिंग करना मीन्स रीजन असाइन करना, कोई कॉज असाइन करना किसी के पर्टिकुलर बिहेवियर को. कोई पर्सन ऐसा कर रहा है तो ऐसा क्यों कर रहा है, तो उसके लिए हम हमेशा एक रीजन असाइन करते हैं. तो वो रीजनिंग हम लोग दो तरीके से करते हैं, डिडक्टिव और इंडक्टिव. डिडक्टिव में हम लोग क्या करते हैं, पहले एक जनरल कॉन्क्लूजन बना लेते हैं, फिर स्पेसिफिक पे जाते हैं. पर इंडक्टिव में क्या करते हैं, पहले स्पेसिफिक कॉन्क्लूजन देखते हैं तब जनरल जाते हैं. तो जो गिफ्टेड चाइल्ड होते हैं और गिफ्टेड इंडिविजुअल होते हैं उनमें इंडक्टिव रीजनिंग होती है. वो पूरे स्पेसिफिक फैक्ट्स सारी चीजों को गैदर करते हैं, देन दे कम टू एनी कॉन्क्लूजन. ऐसा नहीं होता उनके साथ कि वो कुछ भी ऐसे ही कुछ भी बोल दें, कोई भी जजमेंट दे दें. ठीक है, उनका कोई भी जजमेंट एक प्रूफ बेस्ड होता है और एक एनालिटिकल बेस्ड होता है. इसी तरह वो कोई भी जजमेंट नहीं देते हैं. सो दिस इज अबाउट द इंडक्टिव रीजनिंग. सो हम लोग गिफ्टेड इंडिविजुअल के कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ रहे हैं, उनमें दे आर वेरी हाईली इंट्रिंसिकली मोटिवेटेड, दे हैव अ हाई लेवल ऑफ क्रिएटिव थिंकिंग, डाइवर्जेंट थिंकिंग, दे हैव अ हाई लेवल ऑफ लॉजिकल और एनालिटिकल थिंकिंग, दे ऑलवेज डू द इंडक्टिव रीजनिंग रेदर देन डूइंग द डिडक्टिव रीजनिंग. वन मोर इम्पॉर्टेंट थिंग विच आर रिलेटेड टू देम,
They have a high level of attention, memory and perception. उनका ये सारी चीजें भी बहुत ही high level की होती हैं. They have a high level of perception. उनका perception बहुत ही quickly होता है, ठीक है, perceive करते हैं. They are able, उनके sense organs भी बहुत active होते हैं. They have a high level of perception, perceiving ability कह सकते हैं, perceiving ability. Okay, they have a high level of perceiving ability. They are very good perceiver. Okay, memory भी उनकी बहुत strong होती है, memory. Then attention, attention भी strong होता है उनका. They are very much vigilant. They are very much vigilant. Vigilant means they are able to sustain their attention for a longer period of time. So they are very good power of their vigilance. So what are the things come under perceiving ability? बहुत high होती है, memory है, attention power भी उनका बहुत strong होता है, ठीक है. So these are the things which are attached to the intellectually gifted children. Now, intellectually gifted के बारे में उनकी language भी बहुत अच्छी रहती है, language development बहुत जल्दी होता है. ये हम लोगों ने gifted person के बारे में पढ़ लिया. अब आते हैं second part of the variations in intelligence, which is about the intellectually deficiency, intellectually disabled, जिसे हम लोग कहते हैं. तो second category है intellectual disabled. Intellectual disabled, intellectual disabled, ठीक है, या आप intellectual deficiency भी कह सकते हो इसे, या intellectual disabled भी कह सकते हो, या mental deficiency भी कह सकते हो. Now इनकी आईक्यू जो होती है लेस देन 70 होती है, 70 से भी कम इनकी आईक्यू होती है. ये भी एक इंटेलिजेंस के वेरिएशन का एस्पेक्ट है. इसको भी कैटेगराइजेशन में डिवाइड किया गया है. इसके भी कैटेगराइजेशन है, क्या क्या है, माइल्ड, मॉडरेट, सीवियर, प्रोफाउंड. माइल्ड, मॉडरेट, सीवियर, प्रोफाउंड. ऑब्वियसली ये जो है इंटेलेक्चुअल डिसेबल की कैटेगराइज है. माइल्ड मीन्स जो जिनका आईक्यू जो है 70 से लेस है, बट ठीक है, माइल्ड है, बहुत ज्यादा सीवियर नहीं है, बहुत प्रोफाउंड नहीं है. माइल्ड के बाद आता है मॉडरेट, यानी मॉडरेट लेवल ऑफ इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी है. फिर सीवियर आ जाता है, और सबसे द वर्स्ट कंडीशन वो द प्रोफाउंड. सीवियर से भी ज़्यादा वर्स्ट कंडीशन होती है, प्रोफाउंड स्टेज की. तो ये भी होता है. नाउ अगर हम इनके आईक्यू रेंज पढ़ें तो लेस देन 70 है, तो इसका आपका रेंज आता है 70 to 55. मॉडरेट का रेंज आता है 55 to 35. इसका रेंज आ जाएगा सीवियर का 35 to 25. इसका आ जाएगा 25 to below, उससे बिलो. तो यानी जो पर्सन प्रोफाउंड की कैटेगरी में आते हैं उनकी आईक्यू 25 से भी कम होती है, ठीक है. तो आप समझ सकते हो, अगर जिसकी आईक्यू 25 से भी कम हो तो हाउ दे आर एबल टू सर्वाइव, आप क्या, वो कैसे सरवाइव कर रहे होंगे और किस तरीके से वो अपना काम करते होंगे. अगर हम लोग इनके कैरेक्टरिस्टिक्स को समझें तो माइल्ड पर्सन जो हैं उनकी डिफरेंट एरियाज ऑफ फंक्शनिंग डिवाइडेड है, जैसे कि ऑक्यूपेशनल स्किल, पर्सनल स्किल, फैमिली स्किल. उन सारी चीज़ों में ये जो इंटेलेक्चुअली डिसेबल पर्सन हैं वो किस तरीके से एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है. जैसे कि अगर हम अभी आपको ये कैटेगराइजेशन भी डिस्क्राइब करने जा रहे हैं,
उससे पहले आई होप यू ऑल हैव रिटन इट डाउन. इफ यू वॉन्ट टू राइट इट, यू कैन राइट इट डाउन और टेक अ स्क्रीन शॉट. नाउ आई एम रबिंग इट. Now, one definition of the intellectual disabled, which you should know, it is given by AAMD. AAMD, इन्होंने दिया है. इनका फुल फॉर्म है American Association of Mental Deficiency. American Association of Mental Deficiency. इन्होंने ये कहा कि intellectual disability क्या है? It is the sub-average intellectual functioning. Sub-average होता है. सब एवरेज इंटेलेक्चुअल फंक्शनिंग सब एवरेज इंटेलेक्चुअल फंक्शनिंग ठीक है. इन्होंने कहा था एएमडी ने डिफाइन किया कि जिनमें मेंटली डिसेबल जो लोग होते हैं या इंटेलेक्चुअली डिसेबल जो लोग होते हैं उनकी जो इंटेलेक्चुअल फंक्शनिंग होती है वो सब एवरेज होती है, एवरेज से बहुत बिलो होती है ठीक है. और डिफिकल्टी टू एडजस्ट विद द एनवायरमेंट दे फाइंड डिफिकल्टी टू एडजस्ट एडजस्ट नहीं कर पाते, एडजस्टमेंट में प्रॉब्लम होती है, डिफिकल्टी टू एडजस्ट ठीक है. और उसके बाद ये जो है उनके पर्सन के डेवलपमेंटल पीरियड में दिखने लगता है. ये पर्सन के डेवलपमेंटल पीरियड मीन्स फ्रॉम द 18 ईयर्स और अबव ये शो होने लगता है. इट कैन बी शोन ड्यूरिंग द डेवलपमेंटल पीरियड. सो बेसिकली इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी और डेफिशिएंसी में भी डिफाइंड एज by the American Association of Mental Deficiency that intellectual disability is a sub-average intellectual functioning of an individual and they find difficulty to adjust with their environment and it can be shown into their developmental period that is 18 years and above. Now, which I am discussing with you about the mild, moderate, severe and profound stage. So in this part you have to discuss about the definition of the intellectual deficiency and then the all the categorization. Then you will make a table of like area of functioning. ठीक है, अगर area of functioning की बात करें और क्या role होता है इनका. Area of functioning. ठीक है, इस area में mild people का क्या problem होता है. ओके, मॉडरेट के साथ क्या चीजें हैं, सीवियर के साथ क्या है और प्रोफाउंड के साथ क्या है. नो इट्स नॉट कमिंग प्रॉपरली ओवर देयर, सो आई विल राइट इट डाउन अगेन. First, I write down the categories mild, okay, moderate, severe, profound. Area of functioning, जैसे कि एरियाज ऑफ फंक्शनिंग में क्या क्या एरियाज आते हैं, जब हम लोग पर्सनल लेवल की बात करें तो पर्सनल चीज़ों के लिए, पर्सनल थिंग्स के लिए जो इंटेलेक्चुअल डिसेबल लोग हैं, माइल्ड वाले जो होते हैं वो फिर भी अपने पर्सनल चीज़ें कर लेते हैं, पर जो मॉडरेट वाले हैं वो उनको थोड़ा डिफिकल्टी होती है, दे रिक्वायर द हेल्प ऑफ समवन एल्स, उन्हें किसी और की हेल्प की ज़रूरत पड़ती है.
सीवियर वालों को भी, वो तो पूरी तरह से डिपेंडेंट होते हैं और प्रोफाउंड भी कंप्लीटली डिपेंडेंट होते हैं। अब आते हैं ऑक्यूपेशनल स्किल की बात करें, सेकेंड एरिया ऑफ फंक्शनिंग ऑक्यूपेशनल स्किल। ऑक्यूपेशनल स्किल में माइंड वाले फिर भी थोड़े बहुत ऑक्यूपेशंस कर लेते हैं, मॉडरेट भी कर लेते हैं, बट सीवियर नहीं कर पाते हैं और प्रोफाउंड भी नहीं कर पाते हैं। सिमिलरली सोशल स्किल की बात करें, माइंड का कुछ थोड़ा सा सोशल स्किल होता है, दे बेयर द फैमिली, दे बेयर द चाइल्ड, तो ये चीज़ें कर लेते हैं, पर मॉडरेट में डिफिकल्टी है, सीवियर तो एकदम नहीं कर पाते और प्रोफाउंड तो पॉसिबल ही नहीं है। सो दीज आर सम ऑफ द एरियाज ऑफ लाइफ फंक्शनिंग ऑफ डिफरेंट स्किल्स ऑफ द पर्सन एंड हाउ इट इज डिफरेंट इन डिफरेंट एरियाज ऑफ द इंटेलेक्चुअली डिसेबल्ड। सो आई होप चिल्ड्रेन यू अंडरस्टैंड द टॉपिक वेरी वेल। इफ यू फील एनी ऑफ द डाउट यू आस्क इन द क्लासरूम। Thank you so much for carefully observing.